सभी दर्शकों को और सुनने वालों को मेरा नमस्कार। नमस्कार सर, आज के पेफी लाइव सेशन में सभी दर्शकों को मेरा पल्लवी शुक्ला का पेफी की पूरी टीम की तरफ से नमस्कार और बहुत बहुत स्वागत। आज की शुरुआत में एक कोट से करना चाहूंगी जो स्वामी विवेकानंद ने कहा था, यू विल बी नियरर टू हेवन थ्रू फुटबॉल देन थ्रू द स्टडी ऑफ गीता। वंस अगेन आई वांट टू रिपीट इट that you will be nearer to heaven through football than through the study of Gita. इन्हीं विचारों के साथ आप सभी को National Sports Day की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज मैं सभी दर्शकों के बीच स्वागत करती हूँ हमारे गेस्ट का, डॉक्टर राजकुमार शर्मा, एसोसिएट प्रोफेसर UGC HRDCELNIPE ग्वालियर, डॉक्टर संजय आर कुमार खानिया, डायरेक्टर ऑफ फिजिकल एजुकेशन DIU कॉलेज गुजरात, मिस्टर अमित कुमार, फाउंडर ऑफ आधारशिला एकेडमी एंड मेंबर ऑफ पेफी, मिस्टर तरुण शर्मा आवर टेक्निकल हेड, फाउंडर ऑफ निर्माणा ग्रुप एंड जॉइंट सेक्रेटरी ऑफ पेफी। जैसा कि आप सभी जानते हैं, टुडे आवर टॉपिक इज इंट्रोडक्शन to MOOCs and OOCs for online learning and teaching in education. और इसके ऊपर हम लोगों के आज हमारे एक्सपर्ट स्पीकर हैं डॉक्टर राजकुमार शर्मा। सो आई वॉन्ट टू वेलकम आवर एक्सपर्ट स्पीकर फॉर टूडेज टॉपिक, डॉक्टर राजकुमार शर्मा। He is working as assistant professor in UGC HRDC LNIPE Gwalior MP. His academic qualifications are merit scholarship holder in graduation BPE, gold medalist in post graduation MPE, and PhD in physical education. His sports achievements are represented West Zone Inter University and All India University Inter University in basketball. His research works are publications and presentations are, he has published 15 research papers in national journals, published 10 research papers in international journals, published 5 books, presented 40 papers and in national and international conferences. His work experience are intermediate school, he has worked for 4 years, and higher education for 18 years. He has acted as chairperson at various national seminars, acted as observer of South Zone basketball tournament. Here I welcome you, sir, Dr. Rajkumar Sharma. Thank you very much, madam. And first of all, before I'll start my presentations, I'll give to the PEFI team, the PU's Jain, and the all other office bearers of this organization. You people are working so hard in the country to promote the sports and physical education. It inspires us also. All the people who have their hands or they are working in the field of physical education or sports, right from the Kashmir to Kanyakumari, that is from north to northeast to southwest, every part of country you are trying, and you have your members working so hard in this field. Earlier also Dr. Chabiljan has given me opportunity to speak on this topic, or he has called me to say something about in the field of physical education. Now since I have been given this opportunity, and today I will be presenting my presentation, or I'll be discussing about the MOOCs and the OERs in the field of education, how they are important and what physical education people and other people can get the idea and the information out of this presentation, so that they will be they will try to do much better in this field. So I am sharing my PPT. I also wish congratulations to all these all the physical educationists on the day of this sport, National Sports Day.
सभी दर्शकों को, सभी शारीरिक शिक्षा और इस खेल से जुड़े हुए लोगों को मैं आज खेल दिवस के मौके पर हार्दिक शुभकामनाएं भी देता हूं। I hope my PPT is visible to everyone. So let's start with today's introduction and today's lecture session. That is our introduction to MOOCs and OERs for online learning and teaching and education, teaching and education. What is MOOCs? First of all, we must have the idea of what is MOOCs. It is massive open online courses which nowadays available for all the aspirants of education who are interested to have the knowledge of or to get certificate in the field of education, either it is technical or general or in any other field. So what is this? This is actually a platform or which provides online courses for the large scale people who can participate and open access via web. Through online mode, they can connect themselves with the courses which are available online. In addition to the traditional course materials such as videos, reading and problem sets, MOOCs provide interactive user forums that help build a community for students, professors, teaching assistants. MOOCs are a recent development in distance education. Before this, online courses, we people were having the distance education system, and with the help of that distance education, most of the people or the students, aspirants of getting degrees, they have gone through that and they have taken the opportunity and they have got the degrees in this field. Now we have another platforms. Since the infrastructure of online system has been developed, the web system has been developed in the country and worldwide, so people are getting benefit out of that. Now what is the history of MOOC? The word MOOC was coined in the 2008 by Dave Cormier from the University of Prince Edward Island for a course offered by University of Manitoba, Connectivism and Connective Knowledge. What he did, he has given 25 tuition paying students he got from the university and around 2,300 non-paying students from the general public who took the course online. So it was a drastic change that online system has been developed by which the students have connected and they have got the benefit for learning, for getting learning materials and attending the courses in online method. The material and participation was facilitated through a variety of various venues, including Moodle, a learning management system, blog post, Second Life and real-time online meetings. So with the help of web meeting, with the help of the videos and with the help of learning materials, these students were facilitated and they have attended that course. Now, what was done in the MIT? In 2011, the Massachusetts Institute of Technology Open Courseware became the first large collections of MOOC resources made available by a university. In 2012, MIT and Harvard spearheaded the initiative for the promotion of MOOCs. Means these are the university who started the promotion of MOOC courses. So this is how it was developed worldwide and later on. Now what steps has been taken in India? You can see the COVID-19 has given us the space to develop our online learning and teaching. We are watching and we have observed that the students are now being connected. Either they are from the school background or from the higher education, they have been connected through online, and online teaching has been started. So they are getting all their lectures, all their learning materials through online mode. Means the students are attending the school from their homes. So this is all possible because of this problem, COVID-19. Now everyone has to attend that. They are by force, by interest, or by choice.
but they have to do that since we cannot stop our learning system or the teaching learning process. Because if there is a gap of 1 year or 2 year, then to restart that, it will create more problem. And we have this kind of facilities or the infrastructure to connect online, then we should go for this. इसी पर भारत सरकार ने जो है क्या कदम उठाए हैं और किस प्रकार से इस ऑनलाइन शिक्षा को आगे बढ़ाने का प्रयास किया है उसके बारे में मैं आपको बताना चाहूंगा कि उन्होंने एक रिपोर्ट पेश की 2020 में, जून 2020 में, इंडिया रिपोर्ट डिजिटल एजुकेशन जून 2020. व्हाट दे सेड इन दैट, ऑनलाइन एजुकेशन मार्केट इन इंडिया इज वर्थ अराउंड 247 मिलियन इन 2016 और जो कि आगे चलकर 2021 में 1.96 बिलियन तक होने की उम्मीद है. यानी कि सालाना जो इसकी वृद्धि दर है वो लगभग 52% है. और इसके अलावा जो इसमें और अधिक जो है बढ़ोतरी की उम्मीद की जा रही है. ये भी जो है इसमें देखा गया है कि इसमें जो है 175% कॉस्ट क्लासरूम एजुकेशन जो है उसमें काफी कटौती हुई है. एंड इट इज वेरी इफेक्टिव ऑल्सो. नियरली 48% पॉपुलेशन इन इंडिया विच इज इन बिटवीन 15 to 40 एज ग्रुप with the help of aspirants but lower income in good target market for online education and the acceptability of online channel is high in the young demographic. So this is what the report has been given about that. Now what are the advantages of online education? Let me give some idea about that. The first advantage is learn from anywhere, anytime. कहने का तात्पर्य यह है कि आप कहीं पर भी रह करके और किसी भी समय उस जो है आपको जो शिक्षण सामग्री दी गई है उसको आप पढ़ सकते हैं और या उस कोर्स को अटेंड कर सकते हैं. सबसे पहला इसका जो है एडवांटेज वो ये है. इसमें क्या कर सकते हैं कि आपके पास जो मिनिमम सुविधाएं हैं जो इसमें जरूरी हैं वो आपके पास होनी चाहिए. लैपटॉप होना चाहिए, स्मार्टफोन होना चाहिए और एक इंटरनेट कनेक्टिविटी होना चाहिए. तो उससे जो है वो स्टूडेंट कहीं से भी जुड़ सकता है और उस कोर्स को अटेंड कर सकता है. द फ्लेक्सिबिलिटी हेल्प्स द प्रोफेशनल्स टू परस्यू न्यू कोर्स विदाउट गिविंग अप देयर जॉब्स. अगर कोई व्यक्ति कहीं पर नौकरी भी कर रहा है उस दौरान वो कोई कोर्स करना चाहता है तो इसमें जो है उसको कोई परेशानी नहीं होगी क्योंकि वो अपने समय के अनुसार जब वो फ्री है तब उस कोर्स मटेरियल को या जो लर्निंग मटेरियल उनको प्रोवाइड किया जा रहा है उसको वो पढ़ सकता है और उसके बाद उसमें जो भी उनको डिफरेंट जो है उसके वो प्लेटफॉर्म्स हैं उस पर वो कनेक्ट होकर के उसको पूरा कर सकता है. सेव मनी एंड टाइम. डेफिनेटली काफी जो है ये पैसा भी बचता है इससे और समय भी बचता है. आपको इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा करने की आवश्यकता नहीं है. बड़े बड़े कॉलेज या यूनिवर्सिटीज वगैरह वगैरह नए डिपार्टमेंट्स के लिए, नए कोर्सेज के लिए जो ऑलरेडी रन कर रहे हैं वो तो है ही. आपका पैसा भी इसमें बचता है, आपका आने जाने का पैसा बचता है. कहीं पर जाएंगे किसी यूनिवर्सिटी या किसी इंस्टीट्यूशन में पढ़ने तो वहां रुकना भी पड़ेगा, वो सब आपका खर्चा जो है बच जाता है इसमें. लर्न एट योर ओन पेस. जो आपका अपना पेस है उसके हिसाब से आप उसको पढ़ सकते हैं, उसको जारी रख सकते हैं. वो किस प्रकार से होगा कि जो आपको लर्निंग मटेरियल दिया है यदि आप उसमें थोड़े से कमजोर हैं तो आप उसको एक बार, दो बार, तीन बार उसको रिपीट कर सकते हैं और जो भी आपकी पेस है, जो भी स्पीड है आपकी सीखने की, जो कल स्पीड है उसके हिसाब से आप अपने आप को उसमें कन्वर्ट कर सकते हैं या उसको अडॉप्ट कर सकते हैं. कहने का तात्पर्य यह है. और काफी जो है ये कोर्सेज, मैक्सिमम कोर्सेज जो कि अच्छे प्लेटफॉर्म से अवेलेबल हैं वो सब रिकॉग्नाइज्ड हैं और काफी प्राइवेट कंपनीज और जो दूसरे इंस्टीट्यूशंस हैं वो उनको रिकॉग्निशन दे रहे हैं और उसके बाद आप जो है उसके बाद सर्विस भी पा सकते हैं. कहने का तात्पर्य यह है कि डिस्टेंस एजुकेशन काउंसिल जो है अगर वो उससे अप्रूव्ड हैं कोर्सेज तो आपको उसकी रिकॉग्निशन है, वो रिकॉग्नाइज्ड कोर्सेज हैं. इसलिए काफी जो प्राइवेट कंपनीज हैं वो भी जो है ऑनलाइन एजुकेशन का या कोर्सेज करने के लिए अपने एम्प्लॉइज को प्रमोट करती है. उससे होता क्या है कि कंपनी का जो जो रेगुलर वर्क है वो डिस्टर्ब नहीं होता है
और उसके साथ साथ उनके कर्मचारी जो है किसी खास स्किल में या किसी खास नॉलेज में वो अपनी बढ़ोतरी भी कर लेते हैं. तो दीज वर द एडवांटेजेस ऑफ ऑनलाइन एजुकेशन. अब इसके कुछ जो है डिसएडवांटेज भी मैं बताना चाहता हूँ कि चांसेस ऑफ डिस्ट्रैक्शन आर वेरी हाई. आप जो विद्यार्थी इससे जुड़ा हुआ है, जो कोर्स करना चाहता है, उसका डिस्ट्रैक्ट भी हो सकता है यदि वो अंदर से उसके अंदर पढ़ने की चाहत नहीं होगी, क्योंकि उसके साथ जो है उसके साथ ही नहीं होंगे जो उसको याद दिलाएं कि अब असाइनमेंट जमा करना है या अब होमवर्क करना है, अब कुछ और जो है हमको जो असाइनमेंट्स दिए हैं उनको पूरा करना है वगैरह वगैरह. तो इस तरीके से एक मोनोटोनियस या अकेलापन भी उसमें होता है. तो ये इसका एक वो हो सकता है डिसएडवांटेज. इसलिए जो व्यक्ति इसको ज्वाइन करे उसको स्वयं अपना इंटरेस्ट लगातार बना के रखना आवश्यक है. कुछ फ्रॉडलेंट ऑनलाइन कोर्सेज भी चल रहे हैं, उनसे हमको बचना है. और जो कि ऑनलाइन कोर्सेज अवेलेबल करा रहे हैं, फिर उनकी जो है रिकॉग्निशन नहीं होती है, तो उसकी वजह से जो है जो स्टूडेंट्स हैं कई बार जो है गलत कोर्स को या गलत प्लेटफॉर्म को चूज कर लेता है, जिससे फिर उसका नुकसान होने लगता है या होने का डर है. Cannot do courses that required lab workshop. अब इसमें जो है के एक और इसका वो है disadvantage के आप वो कोर्स नहीं कर सकते जिसमें कि आपको लेबोरेटरी वर्क चाहिए, लैब्स चाहिए, या आपको वर्कशॉप टाइप अटेम्प्ट करना है. तो वो उस तरीके के कोर्सेज हम नहीं करा सकते हैं. और यही स्थिति कुछ जो है शारीरिक शिक्षा के कोर्सेज में भी है कि उसके कोर्सेज भी कराना इतने आसान नहीं है. लेकिन हाँ, उसकी जुड़ी हुई कुछ जो है शैक्षणिक गतिविधियां तो ऑनलाइन कोर्सेज के माध्यम से कराई जा सकती है. जो हमारा सब्जेक्टिव पार्ट है उसको किया जा सकता है. इसी मद्देनजर जो भारत सरकार ने एक कार्यक्रम जो है शुरू किया, यानी कि दीक्षा, जिसका नामकरण किया दीक्षा, डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर फॉर नॉलेज शेयरिंग इसका पूरा नाम है. और ये जो है प्लेटफॉर्म दिया स्कूल में जो एजुकेशन करना चाह रहे, जो एक से लेकर 12वीं कक्षा के जो छात्र हैं वो जो है इससे लाभ ले सकते हैं दीक्षा से जो है जुड़ करके, जो कि डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर फॉर नॉलेज शेयरिंग एक जो है डेवलप किया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने सितंबर 2017 में. ये एज अ पार्ट ऑफ पीएम्स ई विद्या अनाउंस अंडर द आत्मनिर्भर भारत प्रोग्राम, दीक्षा इज वन नेशन वन डिजिटल प्लेटफॉर्म फॉर सच एजुकेशन इन इंडिया. दीक्षा इज बींग ट्रांसफॉर्म्ड इनटू द प्लेटफॉर्म फॉर diverse and rich curriculum linked e-content requirements for learners and teachers of all states, UTs, accessible across digital devices, that is laptop, mobile, desktop, TV, radio, in order to have coherence, access and learning experience. Diksha can be accessed through a web portal and mobile application. Diksha provides access to a large number of curriculum linked e-content through several use cases, solutions such as QR-coded energizing textbooks, courses for teachers, quizzes and other. 2020 July तक जो है ये सारी चीजें उसमें उपलब्ध करा दी गई हैं, जो कि शिक्षकों के लिए e-learning material वहाँ उपलब्ध है. और अगर छात्र उससे जुड़ रहे हैं तो वो उन कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं और उसको कनेक्ट कर सकते हैं और कंप्लीट कर सकते हैं. ये दीक्षा जो है वो एक से लेकर 12वीं कक्षा के जो भी छात्र उसमें जुड़ना चाहें वो उनके लिए बहुत अच्छे हैं. अब इसमें जो मेथड्स जो यूज किए हैं डिजिटल मोड के माध्यम से वो क्या क्या है जो इसके गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के, वो उनको हम देख लेते हैं. एक्सेस थ्रू टीवी चैनल, स्वयं प्रभा टीवी चैनल्स, टीवी चैनल के माध्यम से जो है उनको एजुकेशन दी जा रही है. इसमें स्वयं प्रभा भी एक बड़ा रोल निभा रहा है. ओपन स्कूल्स एंड प्री सर्विस एजुकेशन आर बीइंग गिवन, ऑन एयर भी उसको किया जा रहा है. रेडियो के माध्यम से भी जो है शिक्षा का प्रसार किया जा रहा है. और कुछ डिफरेंटली एबल्ड जो हमारे विद्यार्थी हैं, अगर वो उससे जुड़ना चाह रहे तो उनके लिए भी एक प्लेटफॉर्म जो है उपलब्ध कराया जा रहा है, जो कि साइंस और सिग्नल्स और उसके माध्यम से जो हमारे हियरिंग इम्पेयर्ड स्टूडेंट्स हैं उनके लिए जो मेथड यूज होता है उसके माध्यम से उनको जो है नॉलेज दी जा रही है. और दूसरे जो बच्चे हैं उनको उस प्रकार के लर्निंग मटीरियल्स घर पे भेजे जा रहे हैं जिससे कि वो उसको पढ़ सकें. ई टेक्स्ट बुक्स जो है वेब पोर्टल पे अवेलेबल कराई जा रही है.
फिर हमारा जो नेशनल रिपोजिटरी ऑफ ओपन एजुकेशनल रिसोर्सेज, ओपन एजुकेशनल रिसोर्सेज क्या होते हैं इसके बारे में मैं आगे मेरी कुछ स्लाइड्स हैं उसमें मैं बताऊंगा। तो ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे हमारा जो लिटरेचर है वो अवेलेबल है सबके लिए कि वो उसको पूरी तरीके से यूज कर सकते हैं, मिक्स कर सकते हैं, रीयूज कर सकते हैं वगैरह, डिटेल में मैं थोड़ी देर में बताऊंगा। इमेजिंग इन शेपिंग डिजिटल एजुकेशन एज लॉन्ग टर्म लर्निंग स्ट्रेटजी, केवल ये अभी इस COVID-19 की वजह से ये सब नहीं है, ये आगे भी जो है इसका व्यापक रूप जो है हमको देखने को मिलेगा और ज्यादा से ज्यादा इसके माध्यम से बच्चों को, छात्रों को जोड़ा जाएगा जिससे कि उनको, वो सभी लोग इससे लाभान्वित हो चुके हैं। एक तो इसमें जो है उनका पैसा भी बचेगा क्योंकि बहुत ज्यादा फीस नहीं है, कुछ तो बिल्कुल फ्रीली अवेलेबल है, हमारे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के जितने पोर्टल्स हैं उसमें सारे जो है फ्रीली अवेलेबल हैं, तो उनकी उनको बचत हो गई। गरीब से गरीब बच्चा भी इससे जुड़ सकता है, केवल दो चीजें उसको रखनी है कि मोबाइल अथवा लैपटॉप और इंटरनेट, बस उसको उसकी व्यवस्था करनी होगी। ई लर्निंग प्रायोरिटीज इसको बढ़ाया जा रहा है और इसके साथ साथ कुछ अल्टरनेटिव एकेडमिक कैलेंडर भी जो है प्रोवाइड किए जा रहे हैं जिससे कि जो सामान्य जो हमारे स्कूल चलते हैं उसके अलावा जो हमारे वेकेशन पीरियड होते हैं उस समय पे इन कोर्सेज को अगर ऑफर किया जाएगा तो डेफिनेटली हमको ज्यादा से ज्यादा छात्र इसमें मिलेंगे और ज्यादा से ज्यादा छात्रों को उसके जो है जोड़ सकेंगे और फायदा होगा। नाउ दिस इज वन ऑफ द इनिशिएटिव ऑफ MOOCs बाय गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इन एजुकेशन, दैट इज SWAYAM। व्हाट इज SWAYAM? SWAYAM, the full form of SWAYAM is Study Webs of Active Learning for Young Aspiring Minds. All the students who want to learn through online mode and without hampering their normal routine like working or service, during service they can do all these courses. So for that purpose, ये SWAYAM जो है यहाँ पर उपलब्ध कराया गया पोर्टल, SWAYAM के माध्यम से जो है अर्पित कोर्सेज हैं इसमें, NPTEL के कोर्सेज हैं, हमारे कुछ नेशनल कोऑर्डिनेटर्स भी इसके माध्यम से जो है बनाए गए हैं और वो हैं हमारे AICT, CEC, IGNO, IIMB, NCERT, NIOS, NITTR, NPTEL एंड UGC। ये नेशनल कोऑर्डिनेटर्स को ये जिम्मेदारी सौंपी गई है कि आप जो है इसमें कोर्सेज जो है डेवलप करें। कोर्सेज का मापदंड क्या होगा, क्या क्राइटेरिया है, उसके बारे में जो है एक्चुअली आज मैं यहाँ पर आया हूँ कि किस तरीके से हमारे शारीरिक शिक्षा के जुड़े हुए या अन्य शिक्षक अगर मुझे सुन रहे हैं तो वो किस प्रकार से जो है कोर्सेज डेवलप करें, क्योंकि जब तक कोर्सेज अवेलेबल नहीं होंगे उसमें पोर्टल पे तब तक छात्रों को फायदा नहीं दे पाएंगे। कहने का मतलब ये है कि ये नेशनल कोऑर्डिनेटर्स अभी वर्तमान में हमारे जितने भी कोर्सेज डेवलप हुए हैं उसमें इनकी भूमिका बहुत अधिक है और ये सब लोग ये कार्य कर रहे हैं, ये सारी ऑर्गेनाइजेशंस। और कौन कौन से डिजिटल इनिशिएटिव्स उच्च शिक्षा में या शिक्षा में जो है उपलब्ध हैं हमारे भारत सरकार की तरफ से, वो इसमें आपको देख रहे होंगे, फिर भी मैं आपके दोहरा देता हूँ कि स्वयं प्रभा जो कि टीवी चैनल के माध्यम से लोगों तक, छात्रों तक पहुँचता है, ई कल्पा है, नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी ऑफ इंडिया ये डेवलप की गई है जिसमें सारे जो है शोध, सारे जर्नल्स, सारे लर्निंग मटेरियल्स वहाँ पे ई फॉर्म में अवेलेबल हैं, ई पाठशाला भी जो है चल रही है, ई विधान है, ई यंत्रा है, इस तरीके से बहुत सारे जो है प्लेटफॉर्म्स हैं जो कि छात्रों को एजुकेशन प्रोवाइड कर रही हैं। आता हूँ अपनी बात पर कि स्वयं जो है एक इंडियन ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है शिक्षा के लिए जो कि हमारे छात्रों को इसमें जोड़ रहा है। इससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि पूरे विश्व में हमारी जो भारत की स्थिति है ऑनलाइन एजुकेशन सिस्टम में वो क्या है, यानी कि उसको अगर हम कहें कि ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो जो भारत का है वो लगभग 24% है और जबकि यही जो है USA में 84 है और रशिया में 74 है। जो डेवलप्ड कंट्री हैं वो इसमें काफी आगे हैं एंड वी आर इन द डेवलपिंग स्टेज स्टिल वी हैव डन 24% बट मोर इज रिक्वायर्ड टू डू इन दिस फील्ड बिकॉज विद दिस वी कैन कनेक्ट लार्ज नंबर ऑफ पीपल, लार्ज नंबर ऑफ स्टूडेंट्स विदाउट एनी प्रॉब्लम, विदाउट क्रिएटिंग एनी इम्परमानेंट स्ट्रक्चर। ICT डेवलपमेंट इंडेक्स जो हमारा 2016 का जो रिपोर्ट है उसका जो दिखाता है उसमें हमारी जो भारत की स्थिति है
एक्सेस यूज एंड स्किल्स ऑफ ऑनलाइन लर्निंग टीचिंग में वो इंडिया की 131वां स्थान है, यानी कि काफी पीछे है, उसको भी हमको आगे बढ़ाना है और डेवलप करना है जिससे कि हमारी वहां भी स्थिति सुधरे और साथ ही साथ हम ज्यादा से ज्यादा छात्रों को इसमें जोड़ सकें। नाउ MOOCs को किस प्रकार से जो है डेवलप किया जाता है या उसके कंटेंट क्या क्या है, थोड़ा सा इसके बारे में बताऊंगा। तो इसके जो है फोर क्वाड्रेंट्स हैं। फोर क्वाड्रेंट कौन से हैं? ई कंटेंट है, असाइनमेंट है और एग्जामिनेशन है। डिटेल में आगे मैं इसके बारे में बताता हूं। तो ऑनलाइन कोर्सेज, जैसे कि स्वयं पोर्टल पर जो मैंने आपको दिखाया था कि स्वयं पोर्टल है, उसमें जो हमारे कोर्सेज हैं, कुछ मेरी इस स्लाइड पे आप देख पा रहे होंगे कि किस प्रकार के कोर्सेज अवेलेबल हैं। 4 वीक कोर्स है, 8 वीक कोर्स है, शॉर्ट टर्म है, लॉन्ग टर्म है, वो सारे कोर्सेज इसमें जो है दे रखे हैं। अभी आप देख रहे होंगे कि अ प्रैक्टिकल रिफ्रेशर कोर्स इन कंप्यूटर इंजीनियरिंग, एक तरफ ये भी है, अ प्रैक्टिकल रिफ्रेशर इन कंप्यूटर साइंस, अर्पित कोर्स इन फाइनेंशियल मार्केट एंड इमर्जिंग, दीज आर द एग्जांपल्स ऑफ कोर्सेज विच आर अवेलेबल ऑन स्वयं पोर्टल्स। लाइकवाइज यू कैन चूज सब्जेक्ट वाइज इन दैट, टाइटल वाइज, कोर्स टाइटल वाइज ऑल्सो यू कैन सेलेक्ट वट एवर सब्जेक्ट और इंटरेस्ट यू हैव, you can select that and you can register yourself in that portal and you can continue the course online. So this is a very good platform which has been developed by Government of India. Now this is the guideline which is being provided to all the higher education teachers regarding SWAYAM, credit framework for online learning courses through SWAYAM, regulation 2016. It was given in 2016, and in that the framework of developing a course has been given in that, and how you can develop a course, but what credit you will get for developing such kind of courses for all the students, because we need good courses in the SWAYAM portal or other portals, so therefore good teachers are required for that. And if teacher devotes his time in creating of these kind of courses, then they should also be given some credit. So what will be the credit system for all these teachers who are developing courses is given in this regulation 2016, which was laid down or which was given by University Grant Commission. So it is all being given in that. If anyone wants to develop a course and want to see that how, what benefit I'll get if I'll develop a course, they can go through this regulation. As I was discussing in the previous slide, that there are components or the four quadrant of developing us online course. What are those? These are quadrant one, which is for e-tutorials, means you have to upload the videos or develop the videos and audios which are related to your teaching material. In that you can also use animations or virtual labs also. Now the quadrant two is for e-content. What is e-content? E-content actually means the learning material or the e-learning material related to your course, related to your topic which you are going to teach in that particular course. What are these? These are PDFs, ebooks, illustrations, videos, demonstrations, etc., documents and interactive simulation wherever it is required. Means agar main isko sadharan bhasha mein kahun ki yadi hamare course se sambandhit koi PDF ya book ya illustration ya video zaruri hai us course ko samjhane ke liye, उस कोर्स के टॉपिक को, उस कोर्स के मटेरियल को समझाने के लिए, तो हम इन मटेरियल्स का इस्तेमाल करेंगे। दीज आर कंपलसरी, वन हैज टू डेवलप द कोर्स इन दीज पैरामीटर्स, दीज कंपोनेंट। फर्स्ट वन इज क्वाड्रेंट वन, एज आई टोल्ड, क्वाड्रेंट टू इज ई कंटेंट, एंड द थर्ड क्वाड्रेंट इज वेब रिसोर्सेज। दैट इज यू हैव टू प्रोवाइड द रिलेटेड लिंक्स रिगार्ड विद रिस्पेक्ट टू योर कोर्सेज एंड ओपन कंटेंट ऑन इंटरनेट। You can also give the case studies and editorial formations, provide them to your students, historical development of subject and articles,
related to your course, which will give more information, or they will clear the course material or the topic of your course to all the students. Now the quadrant four. When we are studying in any university system or college system, then we used to attend the classes and we learn the particular course or subject throughout the year, and after end of the year we go for the examination. The same is here in this courses also, the online courses also. What is that? That is self-assessment. How that will be done, how we can do that, is with the help of MCQ problems. We can send the quizzes to them, we can give the assignments to them and solutions of that. We can also have the discussion forum topics and setting up the FAQs, frequently asked questions, clarifications on general misconceptions. If we provide all these informations well in advance to all students, like if there is any particular question which is being generally asked by students during the course, then you have to give that well in advance. That is known as frequently asked questions. If you get that, give that answers in advance, then they will not ask you again and again, and you need not to reply again and again. So this is the framework of developing this MOOC courses. Next, now I will take you to the another part of this important part of this development of MOOC courses, or the study materials or the videos which we are developing for all these MOOC courses, is this: that we have to take care of the plagiarism. Plagiarism, very important part in this field. You can't cut and copy or paste anything from anywhere to, and you can include in your coursework. That is not possible. So with respect to this plagiarism, the University Grant Commission has given a regulation in 2018, and that they have mentioned that how much you can copy, or how much copying is allowed, or in the other sense, how much content you can use in your work, which is being given by your name, like the thesis, the PhD work, or the research work, or the research papers, like that. So, उसके लिए भी पूरी guideline जो है UGC ने दी है, 2018 guideline है. It is named University Grant Commission and Promotion of Academic Integrity and Prevention of Plagiarism in Higher Education Institutions Regulation 2018. And the same is also applicable for all the teachers who are going to develop the courses for school level also. Means they have to take care of all the, they must prevent from copying or taking material from anyone else. उसके लिए क्या होता है कि साहब हमको लेना कहाँ से है? फिर ये समस्या आती है कि जब हम ऑनलाइन बैठे हैं तो डेफिनेटली हम जो है गूगल पे जाएंगे या हम सर्च करेंगे, तो वो ऑनलाइन मटेरियल हमको मिलेगा कहां से? वो जो है मिलेगा हमको ओपन एजुकेशनल रिसोर्सेज, OERs, जैसे कि मैंने अपने हेडिंग में ही आपको दिया है कि MOOCs एंड OERs. OERs आर नोन एज ओपन एजुकेशनल रिसोर्सेज. अब इसका फायदा क्या है? इसका फायदा ये है कि ये सभी के लिए जो है हर तरीके से फ्रीली अवेलेबल है. तो जब उन वेब पोर्टल्स पे आप जाएंगे और उन साइट्स पे आप जाएंगे, तो आपको ये सारा मटेरियल जो है फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा. अगर आप किसी पेड साइट पे चले गए तो दे विल आस्क मनी टू बी पेड टू देम, ओनली आफ्टर दैट दे विल प्रोवाइड यू द लर्निंग मटेरियल. वेयर इज इट इज नॉट रिक्वायर्ड इन द OERs or in our freely available websites or the organizations. अब वो कौन कौन सी है उसके बारे में मैं फिर आपको आगे बताता हूं. पहले OER को और थोड़ा सा जो है क्लियर कर दूं, और आपकी समझ में आए कि why OERs are important in developing these kind of courses, MOOC courses. सबसे पहले तो ये जो है फ्रीली अवेलेबल है, आप इसको फ्रीली यूज कर सकते हैं.
और इसके साथ साथ लीगल राइट्स भी अवेलेबल हैं कि आप इसको रीयूज कर सकते हैं, रिवाइज कर सकते हैं, रीमिक्स कर सकते हैं, रीडिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं और या फिर रिटेन कर सकते हैं। और तरीके से मैं इसको बताता हूं कि इसमें जो है आपकी कोई पैसा नहीं लगने वाला। अगर वो फ्री है तभी वो OER है, अगर वो फ्री नहीं है तो फिर वो OER मींस ओपन एजुकेशनल रिसोर्स नहीं है। इसी के साथ जो है, जब ये सारी चीजें हमने देखी सुनी, जब एजुकेशनिस्ट ने और उन्होंने पाया कि जो है वो छात्रों को ज्यादा से ज्यादा मटेरियल उपलब्ध कराने की जो तरीका है उससे जोड़ने के लिए, जिससे ज्यादा से ज्यादा उनको बेनिफिट हो, तो क्या किया जाए, कैसे उसको जो है सिग्निफाई किया जाए, कैसे उसके साइंस वगैरह जो है डिसाइड किए जाए, तो क्या हुआ कि एक क्रिएटिव कॉमन्स लाइसेंस जो है बनाए गए और वो लाइसेंसिंग जो है सारे मटेरियल्स को जो भी डेवलप कर रहा है उसको दिए गए कि आप क्या चाहते हैं कि मेरा मटेरियल, फॉर एग्जांपल इफ आई हैव रिटन अ बुक, मैंने एक किताब लिखी है, तो मैं उसको OER की श्रेणी में रखना चाहता हूं कि नहीं, या फिर मैं उसको जो है पेड में रखना चाहता हूं, तो उसके लिए कुछ साइंस जो है मुझे उसमें अपने प्रिंटिंग फॉर्म में बुक के ऊपर देना पड़ेगा कि ये जो है फ्रीली अवेलेबल है कि नहीं है, तो वो साइंस क्या है उसको हम देखते हैं। ये है क्रिएटिव कॉमन्स, तो वो साइंस जो है हमारे ये है। इसमें हम देख रहे हैं कि जो हमारा CC है, CC यानी कि वो फ्रीली अवेलेबल है, CC बाय यानी कि आप एट्रीब्यूट कर सकते हैं, जो पब्लिक डोमेन पे जो सारी चीजें अवेलेबल हैं, सबसे टॉप पे जो दिख रही है वो फ्रीली अवेलेबल है सबके लिए, उसके लिए किसी को कोई पेमेंट देने की आवश्यकता नहीं है। मैंने उसको ऑनलाइन माध्यम से, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे इस तरीके से जो है प्रोवाइड किया है कि वो फ्रीली सब लोग यूज कर सकते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट साइन है हमारा CC BY क्या कहता है कि आप एट्रीब्यूट करें उसको, यू मस्ट नेम द पर्सन हु हैज गिवन दैट और डेवलप्ड और क्रिएटेड दैट पर्टिकुलर लिटरेचर, उसको आप एट्रीब्यूट करें। उसके पश्चात मैं अगली स्लाइड में आपको ले जाता हूं, इसमें थोड़ा सा और आसानी से आप समझ सकते हैं। उसके बाद जो CC BY है, नेक्स्ट आता है CC BY SA, दैट इज मींस एट्रीब्यूशन भी आपको करना है और शेयर अलाइक भी कर सकते हैं। इसमें जो है आपको देख रहे हैं कि जहां जहां यस लिखा है वो सारी चीजें आप इसमें कर सकते हैं। तो जो सबसे टॉप पे है पब्लिक डोमेन पे, दैट इज फ्रीली कंटेंट ग्लोबली विदाउट रिस्ट्रिक्शन, यानी कि अगर वो ऑनलाइन उपलब्ध है तो ग्लोबली उसका इस्तेमाल किया जा सकता है, उसको एट्रीब्यूशन उसके लिए रिक्वायर्ड है और रिक्वायर्ड नहीं है। फिर रीमिक्स भी कर सकते हैं आप उसको, कॉमर्शियल यूज भी कर सकते हैं और कल्चरल वर्क के लिए भी यूज कर सकते हैं, और ओपन डेफिनेशन कोई अगर आपको देनी है तो वो भी दे सकते हैं। तो फर्स्ट है 0 जो सिंबल है वो इस तरीके का है, दूसरा है CC BY, तीसरा है CC BY SA, चौथा है CC NC इज नॉन कमर्शियल, मींस यू कैन गो फॉर दिस एट्रीब्यूशन, यू कैन डू, यू कैन रीमेक्स, बट यू कांट यूज दैट कमर्शियली। सो नेक्स्ट वन इज CC BY NC SA, यानी कि एट्रीब्यूशन नॉन कमर्शियल शेयर अलाइक, ये जो है इसमें अलाउड नहीं है। इसीलिए आप देख रहे होंगे कि नो का पोर्शन अब बढ़ता चला जा रहा है जैसे जैसे हम नीचे की तरफ जा रहे हैं। तो सबसे नीचे वाले उसमें जाएंगे, उसमें जो सिग्न जो साइन हमको मिलता है कि वो क्या है, CC BY NC ND, ये जो है साइंस हमको अपने बुक्स पे देने हैं जो भी उसको डेवलप कर रहा है, टीचिंग लर्निंग की हम बात कर रहे हैं। तो इसमें जो सबसे लास्ट है उसमें आपको एट्रीब्यूशन देना है और बाकी सारी चीजें मीन्स आप उसको कमर्शियल यूज नहीं कर सकते, मीन्स आप उसको जो है शेयर अलाइक नहीं कर सकते और दूसरे जो पर्पस है उसमें भी उसको जो है इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो ये साइनिंग जो है जब क्रिएटिव कॉमन्स के माध्यम से जो है आती है तब हम जो है इसको सबके लिए अवेलेबल कर सकते हैं। तो मैं समझता हूं कि OERs के मामले में अब जो साइंस है उसके जो सिग्नल साइंस है उसके माध्यम से आप समझ सकते हैं देख करके एक बार में कि ये जो है मटेरियल किस तरीके का है और इसका इस्तेमाल हम किस तरीके से कर सकते हैं अपने लिए, अपने छात्रों के लिए, या कोर्स मटेरियल में हमको प्रोवाइड करना है तो उसमें कैसे करना है। अब वही कि OER मिलेंगे कहाँ, ये नेक्स्ट सवाल जो है बड़ा अच्छा आता है कि वंडरिंग वेयर टू फाइंड कोर्स रिलेटेड OER मटेरियल्स, एंड फॉर दैट पर्पस द OER कॉमन्स हैज बीन द वेबसाइट्स हैव बीन डेवलप्ड बाय मेनी कंट्रीज और आई विल से ऑलमोस्ट एवरी कंट्री हैज डेवलप्ड देयर वेबसाइट
where all these kind of materials are available. तो यहाँ पर जो है आप डेवलप कर सकते हैं, जैसे ये है. और ये सब चीजें कब डिसाइड हुई थी, ये सब चीजें जो है जो ग्लोबल कॉन्फ्रेंस 2015 में जैसे कि ऑनलाइन एजुकेशन सिस्टम शुरू हुआ उसके बाद एक कॉन्फ्रेंस रखी गई जिसमें ये सारी चीजों को जो है रखा गया और उसके बाद ये निर्णय लिए गए कि अब इसको भी काफी इसमें काफी लोग जुड़ रहे हैं और काफी फायदा हो रहा है इससे लोगों को, इसलिए इसको डेवलप किया जाए तो उस कॉन्फ्रेंस के बाद ये सारे जो है डिसीजंस लिए गए. अब मैं बताना चाहता हूं कि जैसे जापान, ये उदाहरण दे रहा हूं कि जापान हैज आल्सो डेवलप्ड अ वेबसाइट वेयर ऑल द ओईआरस आर अवेलेबल एंड दैट इज नोन एज जापान ओपन कोर्स वेयर कंसोर्टियम JOCW लाइक दैट. कोरिया का अपना एक जो है क्रिएटिव कॉमन्स कोरिया, इसमें इनका सारे ओईआर मटेरियल्स अवेलेबल है. नेशनल नॉलेज ऑफ कमीशन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, ये हमारी सरकार ने जो है डेवलप किए हैं और इसमें जो है सारा रीडिंग मटेरियल्स अवेलेबल है जो कि आपके कोर्सेज को डेवलप करने के लिए या छात्रों को उपलब्ध कराने के लिए आप यहां से एक्सेस कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं, उनको प्रोवाइड कर सकते हैं. इसके अलावा भी बहुत सारे जो है वेब पोर्टल्स बनाए हैं, वेबसाइट्स बनाई हैं, जैसे ये है नेशनल रिपोजिटरी ऑफ OER, ये भी अपने MHRD गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अब मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंडर में है. पूरी सारी चीजें काफी बड़ी लिस्ट है तो मैंने इसमें जो है उपलब्ध कराने की कोशिश की है कि इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी बॉम्बे, ओपन एजुकेशनल रिसोर्सेज फॉर स्कूल्स, नेशनल प्रोग्राम फॉर टेक्नोलॉजी एनहेंस्ड लर्निंग NPTEL, दे हैव ऑल्सो डेवलप्ड देयर वेबसाइट एंड प्रोवाइडेड ऑल दी OERs इन देयर प्लेटफॉर्म, द नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओपन स्कूलिंग NIOS OER, विकी एजुकेटर विकी एंड नाउ कुछ जो है मैं यहाँ पर ध्यान आपका आकर्षित करना चाहूंगा, आपको बताना चाहूंगा कि कुछ हमको पिक्चर्स वगैरह लेनी होती है तो उसके लिए भी जो है फ्रीली अवेलेबल वेबसाइट्स हैं, साइट्स हैं जहां से आप जो है पिक्चर्स वगैरह भी डाउनलोड कर सकते हैं. क्योंकि जब प्लेगरिज्म या उसकी बात आती है तो आप कहीं से भी कुछ भी लेकर के अपने जो है रीडिंग मटेरियल या अपने जो कोर्सेज डेवलप कर रहे हैं उसमें उन चीजों का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं क्योंकि क्रिएटिव कॉमन्स का उस पर जो है नियम लागू हो जाता है और कोई भी उसको जो है उसकी रॉयल्टी मांग सकता है या आप पे क्लेम कर सकता है. तो वो फोटोज वगैरह आपको कहाँ मिल सकते हैं, उसके लिए दो तीन बड़ी अच्छी वेबसाइट्स हैं. फ्लिकर फोटोज हैं, पिक्साबे है, साउंड क्लाउड है. साउंड क्लाउड में आपको जो म्यूजिक है जिसपे आपसे कोई पैसा नहीं मांगेगा, उसमें जितने भी म्यूजिक अवेलेबल हैं उन म्यूजिक को आप डाउनलोड करके और अपने कोर्स डेवलप करना है तो उसमें आपको कुछ स्टूडेंट्स को जो है जानकारी देनी है या उसके माध्यम से उनके नॉलेज को बढ़ाना है तो वहां से आप जो है वो साउंड को डाउनलोड कर सकते हैं. इसके लिए एक पूरी वेबसाइट भी है जो है www.oercommons.org, वहां से भी आप मदद ले सकते हैं. रिसर्च पब्लिकेशंस, रिसर्च वर्क जो हमारे टीचर्स करते हैं हायर एजुकेशन में और उसमें है तो उनके लिए जो है जर्नल्स हैं वो भी सारी जो है काफी बड़ी लिस्ट है, ये सब जर्नल्स में भी उपलब्ध हैं, उनके पास जो मटेरियल है उनको ओपनली एक्सेस कर सकते हैं. दिस इज आई हैव ऑलरेडी एक्सेस. अब कहने का तात्पर्य है कि इसका फायदा क्या होगा, जो हायर एजुकेशन में टीचर्स हैं स्पेशली मैं यहाँ पर उनको बताना चाहता हूँ कि क्या फायदा होगा. अगर वो मूव कोर्सेज डेवलप करते हैं जो कि 4 क्वाड्रेंट में होगा तो उनको लगभग जो है 20 API पॉइंट्स मिलेंगे. API पॉइंट्स जो टीचर्स काम कर रहे हैं इस फील्ड में वो उसको समझ सकते हैं. अगर आप उसको पर मॉड्यूल एक लेक्चर अगर आप डेवलप कर रहे हैं, मान लीजिए एक ग्रुप है और उस ग्रुप में से आपने कुछ किया, दूसरे ने कुछ किया, तीसरे ने कुछ किया, चौथे ने कुछ किया और आपके पास एक चैप्टर आया और आपने एक चैप्टर डेवलप किया है यानी कि एक मॉड्यूल डेवलप किया है तो आपको उसके 5 पॉइंट जो है आप उसके अर्जित कर सकते हैं जो कि आपके प्रमोशन में फिर आपको जो API जो रिक्वायरमेंट है या फिर आप ओपन में कहीं जो है अप्लाई करना चाहते हैं तो उसमें API में आपको फायदा होगा, आपके पॉइंट्स जो है बढ़ेंगे. कोर्स कोऑर्डिनेटर फॉर MOOCs 4 क्रेडिट कोर्स अगर वो डेवलप कर रहे हैं तो उनको 8 नंबर्स हैं. ई कंटेंट अगर आप डेवलप कर रहे हैं 4 क्वाड्रेंट में तो उसका जो है आपको लगभग 12 अंक जो है उसके मिलेंगे. और इसी तरीके से अगर कम क्वाड्रेंट या कम मटेरियल भी कम भी काम कर रहे हैं तो उसका भी फायदा आपको कहीं ना कहीं मिलेगा. कहने का तात्पर्य यह है कि अगर आप इसमें समय दे रहे हैं और या इसमें मेहनत कर रहे हैं तो आप ऐसा ना समझिए कि आपको इसका कोई क्रेडिट नहीं मिलने वाला है. इसका क्रेडिट
मिलेगा आपको, और जिस जो कि पूरा जो है 2018 की यूजीसी की गाइडलाइन है फॉर टीचर्स इन हायर एजुकेशन, इट हैज बीन गिवन। अब ब्लेंडेड लर्निंग का मोड जो है आ गया है, खास करके व्हाट इज ब्लेंडेड लर्निंग। ब्लेंडेड लर्निंग इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ ट्रेडिशनल क्लासरूम लर्निंग एंड वर्चुअल लर्निंग बाय यूजिंग अ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग टूल, वेयर एज अ ई-लर्निंग इन्वॉल्व्स ओनली इंटरनेट कनेक्शन फॉर लर्निंग एनी कोर्स। In order to choose the best learning method, it is the blended learning, face-to-face learning and online learning. This is the mixture of two. Nowadays, if you observe that all our school students, they are doing or they are attending their school with this method only. First of all, they are attending their classroom or the teachers who are giving them lectures or giving them lessons through online mode, that is either by the Zoom or by Google Meet or by Microsoft Meet, whatever method is. Lekin pehle face to face unko jo hai pura chapter padha rahe hain, topic padha rahe hain, sikha rahe hain, fir uske baad jo hai unko agar kuch assignment de rahe hain to usme fir wo WhatsApp pe bhej rahe hain ya fir kisi aur mode se bhej rahe hain jo unke paas available hain. So this is actually what is blended learning. To थोड़ा सा अगर पहले जाएं तो हम अगर ब्लेंडेड लर्निंग को अपने नॉर्मल लाइफ में, जब नॉर्मल लाइफ थी पहले या आगे होगी भगवान चाहेगा बहुत जल्दी होगी, तो हम इस मेथड को यूज कर सकते हैं। कहने का तात्पर्य है कि फेस टू फेस हम पहले उनसे जो है बातें करें, उनको बताएं, फिर उसके बाद जो है उनको जो है मटीरियल प्रोवाइड करें ऑनलाइन मेथड के माध्यम से। ये इसको कहते हैं ब्लेंडेड लर्निंग। इसी में जो है फ्लिप्ड क्लासरूम एक शब्द और आता है, वो क्या है? Flipped learning actually active learning plus we can say the conventional notion of classroom based learning in inverted so that students are introduced to learning material before class with classroom time then being used to deepen understanding through discussion with peer and problem solving activities facilitated. कहने का तात्पर्य यह है कि हम अपने छात्रों को जोड़ने से पहले ही उनको अगर आज का टॉपिक या उससे रिलेटेड स्टडी मटीरियल उनके पास भेज दें और वो कहें उनसे कि आप उसको पढ़ के आइए, हम क्लासरूम में आपको पूरा चैप्टर नहीं पढ़ाएंगे या फिर आप जो पढ़ के आ रहे हैं उसके बाद उस पर डिस्कशन करेंगे। सो दिस इज वन ऑफ द वेरी गुड मेथड इन टीचिंग लर्निंग, दैट इज फ्लिप्ड क्लासरूम विच कैन बी डन नाउडेज विद द हेल्प ऑफ द टेक्नोलॉजी विच इज अवेलेबल विद अस लाइक द ऑनलाइन पोर्टल्स लाइक द लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम्स। अब लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम्स क्या हैं और ये आज की डेट में कितना इफेक्ट डाल रहे हैं एजुकेशन सिस्टम में, इसको भी समझना बहुत आवश्यक है। तो वो क्या है? Moodle है, Google Classroom है, Decob है, SAP है, बहुत सारे लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम्स हैं। तो ये कौन से मेथड को यूज कर रहे हैं? ये ब्लेंडेड को भी यूज कर रहे हैं, ये फ्लिप्ड को भी आगे चल के कर सकते हैं। कहने का तात्पर्य है कि हमको आज की डेट में कोई ना कोई लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम यूज करना है अपने छात्रों से को जोड़ने के लिए। विद्यालय में जितने शिक्षक कार्यरत हैं, मैं समझता हूं कि वो सब किसी ना किसी लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम से अपने विद्यालय के माध्यम से अपने छात्रों से जुड़े हुए हैं, आज से नहीं लगभग 3 महीने से जुड़े हुए हैं। और हायर एजुकेशन में भी काफी लोगों ने अपने छात्रों को जोड़ा है, व्हाट्सएप के माध्यम से जोड़ा है या जूम मीटिंग के माध्यम से जुड़ा है या अन्य किसी माध्यम से जुड़ा है। यानी कि ये फ्लेक्चुअल, ये इसमें थोड़ा सा जो है 2-3 मेथड आपको यूज करने पड़ते हैं, लेकिन यदि आप एक लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम का अगर उसको यूज करेंगे तो वो आपके लिए, आपके छात्रों के लिए बहुत बेनिफिशियल होगा। और सबसे जो आसान है इसमें वो है गूगल क्लासरूम, जहां पे ऑलरेडी चल रहा है स्कूल में, जो भी चल रहा है आप उसके माध्यम से कनेक्ट रहिए। लेकिन जहां पर नहीं है वो शिक्षक अपने जो है छात्रों को उसके गूगल क्लासरूम के माध्यम से जोड़ सकते हैं, जिसमें वो उनको अपने वीडियोस जो है टीचिंग वीडियोस अपलोड कर सकते हैं, उनको भेज सकते हैं, या फिर उसके टॉपिक से रिलेटेड कोई वीडियो अगर ऑनलाइन अवेलेबल है उसको डाउनलोड करके उस पर जो है प्रोवाइड कर सकते हैं। उस पर वो असाइनमेंट भी उनको दे सकते हैं, कुछ असाइनमेंट रिलेटेड टू योर सब्जेक्ट और टॉपिक कैन बी गिवन टू ऑल द स्टूडेंट्स। जो स्टूडेंट वहीं पर उसको जो है एक्सेस करेगा, उसको देखेगा, पढ़ेगा, जवाब देगा और उसके हिसाब से उसमें
जो भी इंस्ट्रक्शंस दिए हैं उसके हिसाब से रिएक्ट करेगा और सबमिट करेगा, तो टीचर को वहां फैसिलिटी है कि वो वहीं पर उसको जो है मार्किंग भी कर दें, इवेल्युएशन भी वहीं पर हो जाता है। तीसरा जो है आप उनका एग्जाम भी कंडक्ट कर सकते हैं, यानी कि क्विज के माध्यम से, एमसीक्यू के माध्यम से, या फिर आप जो है सब्जेक्टिव आंसर भी ले सकते हैं जैसे कि पहले मेथड था। वो डिपेंड करता है आपके ऊपर कि किस तरीके से, कितने छात्रों की जो है एज कितनी है, उनकी क्लास कौन सी है, और वो किस तरीके से आपको कितने अच्छे तरीके से जवाब दे सकते हैं, अर्थात जो आप एग्जाम्स वगैरह करवा रहे हैं उनको किस तरीके से रिप्लाई दे सकते हैं, डिपेंड करता है कि वो कितना अच्छे से कर सकते हैं। तो आप एमसीक्यू से शुरू कर सकते हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन सबसे पहले उनको दे सकते हैं। तो जो फोर क्वाड्रेंट हैं हमारे, उसमें सबसे अच्छा जो मेथड जो इस्तेमाल होता है, जो मैंने कहा था फोर क्वाड्रेंट, इसमें जो सबसे अच्छा जो लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम है जो कनेक्ट करता है वो है moodlecloud.com। अगर उसको आप सीखना चाहें, सीख रहे हैं, उसमें समय लगेगा थोड़ा सा, जो है उसकी टेक्नोलॉजी और उसको सीखने की आवश्यकता है, कैसे वीडियो अपलोड करना है, कैसे कोर्सेज को जो है आपको रजिस्टर करना है, कैसे स्टूडेंट्स को रजिस्टर करना है, वो सब एक सीखने का थोड़ा सा जरूरत है, उसके बाद उसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो उसमें ये जो चारों क्वाड्रेंट हैं लगभग इस्तेमाल हो सकते हैं, होते हैं moodlecloud.com में, इसलिए उसको मैं रिकमेंड कर रहा हूँ। और गूगल क्लासरूम में भी काफी हद तक ये सारी चीजें जो है, ये चारों क्वाड्रेंट जो है इस्तेमाल होते हैं, या इन चारों मेथड के माध्यम से आप अपने छात्रों से कनेक्ट हो सकते हैं। सो दैट्स व्हाई आई एम प्रमोटिंग दैट। अब बात कर रहा हूं कि ये सारी चीजें मैं जो बता रहा हूं उसका फायदा क्या है और उसकी आवश्यकता क्या है। आज जैसा कि कार्यक्रम की शुरुआत में ही सबको शुभकामनाएं दी आयोजकों ने और मैंने भी, सारे शारीरिक शिक्षा के जुड़े हुए लोग और खेल से जुड़े हुए लोगों को, क्योंकि आज हमारा राष्ट्रीय खेल दिवस है, तो शारीरिक शिक्षा एक अहम रोल इसमें निभाती है और पैफी भी इसमें काफी काम कर रही है पूरे देश में, जैसा कि हम सब लोग देख रहे हैं। अब ऑनलाइन कोर्स, मूक कोर्सेज जो हमारे प्लेटफॉर्म पे, स्वयं पे, एनपीटीएल या अर्पित पे जो उपलब्ध हैं, उन सब में सभी विषय के आपको कोर्सेज मिल जाएंगे। लेकिन मैंने कुछ दिनों से जब इसको एक्सेस करना शुरू किया, उसको देखना शुरू किया, तो मैंने पाया कि स्पोर्ट्स और फिजिकल एजुकेशन के उसमें कोर्सेज बहुत कम हैं। अगर उसमें कोर्सेज कुछ हैं भी तो योगा के तो मिल जाते हैं, लेकिन हमारे और भी बहुत विधाएं हैं इस शारीरिक शिक्षा में, और भी बहुत स्किल्स हैं जो कि सभी छात्रों को पता होना चाहिए, या फिर हम कुछ कोर्सेज, शॉर्ट टर्म कोर्सेज होते हैं ये, वो कोर्सेज उनको उपलब्ध करा सकते हैं, शॉर्ट टर्म सर्टिफिकेट कोर्स उनको उपलब्ध करा सकते हैं। तो वो उपलब्ध कौन कराएगा, ये जिम्मेवारी किसके ऊपर है? ये जिम्मेवारी जो है हमारे शारीरिक शिक्षा और खेल से जुड़े हुए लोगों के ऊपर है। शारीरिक शिक्षा से जुड़े हुए शिक्षक जो हैं, वो जब इस प्रकार के कोर्सेज डेवलप नहीं करेंगे, क्योंकि एक्सपर्ट वही है, हमारे जो खेल से जुड़े हुए जो लोग हैं, कोच हैं हमारे और दूसरे टीचर्स हैं, चाहे वो स्कूल एजुकेशन में हो, चाहे वो हायर एजुकेशन में हो, वो उसके एक्सपर्ट हैं। तो जब वो कोर्सेज डेवलप नहीं करेंगे तो हमारे जो कोर्सेज हैं वो स्वयं पोर्टल पे या अर्पित पे या एनपीटीएल के जो डिफरेंट पोर्टल्स हैं या यूजीसी के पोर्टल पे वो नहीं मिलेंगे। तो जो हमारे जो छात्र इच्छुक हैं इन कोर्सेज को करने के लिए, वो किस प्रकार से करेंगे फिर जब उनको अवेलेबल ही नहीं होंगे? तो कहने का तात्पर्य यह है कि जिस तरीके से ऑनलाइन एजुकेशन आज बढ़ रहा है, काफी अच्छी स्पीड से बढ़ा है, और उसका क्या करें, नुकसान तो बहुत ज्यादा हुआ है, लेकिन ऑनलाइन एजुकेशन के मामले में अगर कहें तो ये क्रेडिट जो है कोविड को जाता है, जिसकी वजह से आज सभी लोग ऑनलाइन जुड़ रहे हैं और ऑनलाइन अपनी बातें रख रहे हैं। तो मेरा आग्रह है, और इस खास करके आज जो दिन है, उस दिन यानी कि हमारा राष्ट्रीय खेल दिवस जो है, उसके माध्यम से मैं जो है बताना चाहता हूं कि आज जो है कुछ लोग इसमें अपना इनिशिएटिव लें, कुछ लोग ऐसे कोर्सेज जो है डेवलप करें, जिससे कि हमारे जो छात्र हैं जो कि कुछ नई नई चीजें जो है सीखना चाहते हैं, जैसे हमारे विषय हैं शारीरिक शिक्षा को, उसको जो है पढ़ना चाहते हैं, तो वो तो इजीली डेवलप हो जाएंगे, उसमें कोई परेशानी नहीं है। लेकिन अगर कुछ स्किल रिलेटेड भी चीजें अगर हम डेवलप करें और वैसे कोर्सेज डेवलप करें, तो ये हमारे छात्रों के लिए और शारीरिक शिक्षा और खेल से जुड़े हुए लोगों के लिए एक बहुत वरदान साबित होगा।
इन्हीं शब्दों के साथ में एक बार पुनः पेफी टीम को जो है बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं कि मुझे आपने मौका दिया अपने प्लेटफॉर्म पर आकर एक महत्वपूर्ण बात रखने के लिए, महत्वपूर्ण आज की जो आवश्यकता है, आज की जो जरूरत है उसके ऊपर अपने विचार रखने के लिए और सभी को मोटिवेट करने के लिए कि आप इस चीज से जुड़िए। और ऐसा नहीं है, मैं आपको बताऊं कि मैं जिस ऑफिस में, जिस केंद्र में मैं काम कर रहा हूं, वहां शिक्षक जो है रिफ्रेशर कोर्सेज करने आते हैं, तो उनको भी पिछले 8 महीने से ये जो है MOOCs के ऊपर जब मैं क्लासेस दे रहा हूं, तो अभी लॉकडाउन में मैंने देखा कि कुछ टीचर्स ने बहुत अच्छा काम किया और यहां से जाने के बाद उन्होंने एक एक हफ्ते की जो है वर्कशॉप्स ऑर्गेनाइज करी और लगातार 4 वर्कशॉप ऑर्गेनाइज करी। मैं यहाँ पे नाम लेना चाहूंगा डॉक्टर कविता खोलगड़े का, कि उन्होंने जो है महिलाओं के लिए अलग वर्कशॉप ऑर्गेनाइज करी और वो भी केवल गूगल क्लासरूम के माध्यम से। आगे भी जो है कुछ और हमारे फिजिकल एजुकेशन के जो कुछ टीचर्स हैं उससे जुड़े हुए हैं, वो अपने जो है वीडियोस डेवलप कर रहे हैं, जैसे शरद राय हैं बिंद की गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज में, और उन्होंने भी अपना वीडियो भेजा। मैं उनको शुभकामनाएं देता हूं कि वो आगे भी बहुत अच्छा काम इसमें करें जिससे कि ये सारी चीजें हमारे छात्रों को उपलब्ध हों। तो मैं एक बार पुनः धन्यवाद देता हूं पेफी टीम को फॉर प्रोवाइडिंग दिस वंडरफुल प्लेटफॉर्म टू मी टू हैव इंटरेक्शन विद ऑल द फिजिकल एजुकेशन टीचर्स एंड द स्पोर्ट्स लवर इन द कंट्री। थैंक यू वेरी मच, थैंक्स अ लॉट। Thank you very much, sir. It was really very relevant to today's situation. कमेंट्स भी हमें कुछ ऐसे ही आए हैं, बहुत ही क्लियर कॉन्सेप्ट रहा है सबका और बहुत ही पॉजिटिव वर्ड्स आए हैं। थैंक यू वेरी मच सर। थैंक यू मैम। नाउ आई वांट टू कॉल आवर नेक्स्ट गेस्ट विद टुडेज कंक्लूडिंग रिमार्क्स। हियर वी हैव डॉक्टर संजय कुमार खानिया, डॉक्टर ऑफ फिजिकल एजुकेशन, डायरेक्टर ऑफ फिजिकल एजुकेशन DIU कॉलेज। His educational qualifications are BCom, BPH, MPH, PhD in physical education, UGC NET in physical education, and he is a qualified national referee of Volleyball Federation of India. Sir, Dr. Sanjay sir, here I'm welcoming you, sir. Dr. Sanjay. Thank you, Pallavi ma'am. Good afternoon to one and all present here. Myself Dr. Sanjay R. Kumar Khania from DIU College. सबसे पहले तो मैं धन्यवाद करना चाहूँगा पीयूष जैन जी का कि जिन्होंने मुझे ये अपॉर्चुनिटी दी आज ये एक अच्छा बड़ा सा सेमिनार और जिसकी हमें अभी ज्यादा जरूरत है पूरे भारत भर में। तो ऐसे सेमिनार में मुझे कंक्लूडिंग रिमार्क्स के लिए उन्होंने सिलेक्ट किया और मुझे ये मौका दिया। तो पीयूष जैन जी और पेफी की पूरी टीम का मैं तहे दिल से धन्यवाद करना चाहूँगा। और ज्यादा टाइम ना लेते हुए हमारे डिग्निटरी आज के जो स्पीकर थे डॉक्टर राजकुमार शर्मा जी, एसोसिएट प्रोफेसर UGC HRDC LNIP ग्वालियर, सबसे पहले तो मैं सबको ये बताना चाहूंगा कि बीइंग अ फिजिकल एजुकेशन टीचर और बीइंग अ स्पोर्ट्स पर्सन सबकी एक विश रहती है कि LNIP ग्वालियर में अगर आप स्टडी कर पाते हो या तो वहां पर जा सकते हो तो ये सबसे बड़ी बात है। और आज हमारे साथ में राजकुमार शर्मा जी वहां से हमारे साथ जुड़े हैं, तो ये पहले तो मेरे लिए एक खुशनसीबी की बात है कि सर से रूबरू होने का मौका मिला और उनका जो लेक्चर उनमें मुझे कंक्लूडिंग रिमार्क्स देने हैं। तो जल्दी से मैं मतलब बात करना चाहूंगा कि सर ने आज हमें 3 चीजों के बारे में बहुत क्लियरली बताया, जो कि काफी सारे लोग यहाँ पर प्रोफेसर्स भी जुड़े हैं, टीचर्स भी जुड़े हैं, स्टूडेंट्स भी जुड़े हैं, जो कि मोक है, स्वयं है, फिर उसके बाद OERS है, वो सब चीजों का हमें काफी अच्छा से मुआयना करवाया और काफी डिटेल में भी समझाया। तो मतलब ज्यादा टाइम में नहीं लूंगा, लेकिन 2-4 चीजें मैंने मेंशन की है, जैसे कि जो इंटरनेशनल कंट्रीज के सामने अगर हम कंपेयर करें खुद को, मतलब इंडिया को, तो अमेरिका का जो ऑनलाइन रेशियो है वो 84, फिर सर ने बताया रशिया 74 है, उसके सामने हम इंडिया वाले बिल्कुल 24% ही है। तो अभी ये कोविड की जो महामारी चल रही है ये जब भी खत्म होते होते मतलब अभी और हमें आगे बढ़ना है, तो हम सभी को एकजुट होके फिर प्रयास करके फिर इनके साथ में आगे बढ़ना पड़ेगा और ये जो रेशियो है उसमें हम बढ़ोतरी कर सकते हैं। और उसके लिए भी सर ने ये बताया कि फिर उनके साथ में 4-quadrant अप्रोच जो है, क्वाड्रेंट अप्रोच की अगर डिटेल में अगर आप सबने अगर नोट किया हो या तो स्क्रीनशॉट लिए हो तो उनको डिटेल में पढ़िएगा, क्योंकि इन्हीं की वजह से, इन्हीं अप्रोच की वजह से हम आगे बढ़ पाएंगे। उसके बाद एक मुझे ये अच्छा लगा कि आज के लिए जो हमने जो सीखा वो सब
मेरे जैसे प्रोफेसर के लिए टीचर से तो अच्छा है ही, लेकिन स्टूडेंट्स भी अगर जो रिसर्च रहे हैं अभी हाल फिलहाल, तो उनके लिए भी ये बहुत एकदम कारगर साबित होगा। उसके बाद एक लास्ट वाला जो पोर्शन है जो मुझे बहुत अच्छा लगा कि ब्लेंडर लिंक जो, मतलब अगर आप किसी को कोई सिखा दिया, कुछ दे दिया, तो उनको पहले से एडो ने बोल दिया, उसका भी दिन जो सर ने दिया वो मुझे बहुत बढ़िया लगा। तो ओनसोल मतलब आज का ये पूरा जो लेक्चर है उसमें मुझे ऐसा लगा कि ऑनलाइन कोर्सेज जो है, जो मतलब हमारा इनका जो रेशियो है फिजिकल एजुकेशन का, जो जो ऑनलाइन कोर्सेज में जो जो शेयर रहता है वो सर ने बताया कि काफी बहुत ही मतलब कम है। तो ये हम सबकी जिम्मेदारी है, जैसे मैं हूँ, जैसे मेरा कई टीचर्स यहाँ पर जुड़े हुए हैं, कोचेस जुड़े होंगे, फिजिकल एजुकेशन स्टूडेंट भी जुड़े हैं, तो हमसे जिम्मेदारी है कि ऑनलाइन कोर्सेज में हमें फिजिकल एजुकेशन के कोर्सेज है वो ज्यादा से ज्यादा इन्वॉल्व, और हम बच्चों को भी इसमें इन कर सकते हैं। तो बस कंक्लूडिंग में तो यही है, और फिर से एक बार मैं पेफी टीम का और डॉक्टर राजकुमार सर का तहे दिल से आभार करूंगा। थैंक यू, ओवर टू यू पल्लवी मैम। थैंक यू वेरी मच सर, आपने बहुत ही कम शब्दों में और बिल्कुल सटीक बातों को रखा, थैंक यू वेरी मच। नाउ आई वांट टू कॉल मिस्टर अमित कुमार विथ वर्ड्स ऑफ थैंक्स। ही इज फाउंडर ऑफ आधारशिला एकेडमी एंड ही इज अ सोशल वर्कर एंड एक्टिव मेंबर ऑफ पेफी टीम। ही इज बीए बीपीई एमपीएड डिप्लोमा इन योगा, बी बैचलर इन लाइब्रेरी एंड एमपीएड। He is experienced at 12 years in coaching and teaching, and his taught students are working in many, many, many prestigious government jobs. So, Dr. Amit, here I am very welcoming you. Please, Dr. Amit sir, Amit Kumar sir. Thank you, ma'am. Namaskar. सबसे पहले आज खेल दिवस की सबको हार्दिक शुभकामनाएं। और मैं आज पेफी लाइव 2.0 में जो हमारे गेस्ट आए हैं डॉक्टर राजकुमार शर्मा सर, आज उन्होंने जो भी कुछ बोला वो इतना टीसीएस है कि उसके लिए तो मेरे पास कोई शब्द ही नहीं है। और इन्होंने जो भी बोला है वो केवल एक स्पोर्ट्स पर्सन या फिर स्पोर्ट्स से जुड़े हुए जितने भी लोग हैं उनके लिए नहीं है, ये सभी के लिए बहुत अच्छा है। मुझे बहुत अच्छा लगा, सर ने बहुत अच्छी नॉलेज दी हमें यहाँ पे। थैंक यू वेरी मच सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और हमारे डॉक्टर संजय कुमार, इन्होंने इनकी बातों को बहुत अच्छे से कंक्लूड किया, अच्छी तरह समझाया, मैं आप सभी का बहुत धन्यवाद करता हूँ टीम पेफी की तरफ से, धन्यवाद मैम। ओके, थैंक यू मैम। थैंक यू वेरी मच अमित सर। इसी के साथ आज का ये लाइव सेशन यही समाप्त हो रहा है। मैं सभी हमारे गेस्ट और हमारे सभी दर्शकों का बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ हमारी पूरी की पूरी पेफी टीम की तरफ से। आप सभी को एक बार फिर से खेल दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं, राष्ट्रीय खेल दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। हम लोग फिर मिलेंगे। सभी दर्शकों को मैं एक बार फिर से याद दिलाना चाहूँ, हम लोग फिर से फिर अगले सैटरडे को लाइव सेशन में मिलेंगे, और तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद और नमस्कार। थैंक यू वेरी मच, बाय। थैंक यू मैम।